यारी दीन दयाल बिरद संभारी, हरो नाथ मम संकट भारी। आरत जननी जान सब और भरत स्नेह सुजान, कहे बनावन पाल की सजन सुखासन जान। स्नेह के सुजान प्रेम के तत्व को जानने वाले भरत जी ने सब माताओं को आत्म दुखी जानकर उनके लिए पालकी तैयार करने और सुखासन यान सुख पाल सजाने के लिए कहा। चक चक जिमे पुर नर नारी, चेत प्रात और आरत बारी। जागत रामुनि से भयो बिहाना, भरत बुलाए सचिव सुजाना। नगर के नर नारी चकवे चकवी की बात अत्यंत हृदयार्थ होकर प्रातः काल का होना चाहते हैं। सारी रात जागते जागते सवेरा हो गया, तब भरत जी ने चतुर मंत्रियों को बुलवाया। कहो लेओ सब तिलक समाजू, बरन देव मुनि राम राजू। बेग चलो सुनो सचिव जुहारे, तुरत तुरग रथ नाग समारे। और कहा तिलक का सब सामान ले लो, वन में ही मुनि वशिष्ठ जी रामचंद्र जी को राज्य देंगे, जल्दी चलो। यह सुनकर मंत्रियों ने वंदना की, तुरंत घोड़े रथ और हाथी सजवा दिए। अंधधक अरुंधति अरो अग्नि समाहू, रथ चढ़ चले प्रथम मुनि राहु। वृंद बूंदे में चढ़ वाहन नाना, चले सकल तप तेज निधाना। सबसे पहले मुनिराज वशिष्ठ अरुंधति और अग्निहोत्र की सब सामग्री सहित रथ पर सवार होकर चले। फिर ब्राह्मणों के समूह को जो सब तपस्या और तेज के भंडार थे, अनेकों सवारियों पर चढ़कर चले। नगर लोग सब हो सज सज जाना, चित्रकूट कहा कीन पयाना। शिविका सुवगन जाए बखानी, चढ़ चढ़ चढ़त भई सब रानी। नगर के सब लोग रथों को सजा सजा कर चित्रकूट को चल पड़े, जिसका वर्णन नहीं हो सकता, जिनका वर्णन नहीं हो सकता। ऐसी सुंदर पालकियों पर चढ़ चढ़कर सब रानियां चली। सौंपे नगर सुचि सेवकन और सादर सकल चलाए। सुमिर राम सिय चरण तबो, चले भरत दो भाई। विश्वास पात्र सेवकों को नगर सौंप कर और सबको आदर पूर्वक रवाना करके श्री सीताराम जी के चरणों को स्मरण करके भरत शत्रुघ्न दोनों भाई राम दरस बस सब नर नारी, जनु कर न चले तके बारी। बन सिय राम समझ मन माही, सानुज भरत पया दे जाई। रामचंद्र जी के दर्शन के बस में हुए दर्शन की अनन्य लालसा से सब नर नारी ऐसे चले, मानो प्यासे हाथी अतनी जल को तक कर बड़ी तेजी से बावले से हुए जा रहे। श्री राम जी सब सुखों को छोड़कर वन में हैं। वन में ऐसा विचार करके छोटे भाई शत्रुघ्न सहित भरत जी पैदल ही चले जा रहे। देख सनेह लोग अगो, देख सनेह लोग अनुरागे। उतर चले है गए रथ त्यागे, जाए समीप राखे निज डोली। राम मात मृदुबानी बोली। उनका स्नेह देखकर लोग प्रेम में मगन हो गए। सब घोड़े हाथी रथों को छोड़कर उनसे उतरकर पैदल चलने लगे। तब श्री राम की माता कौशल्या ने भरत के पास जाकर और उतरकर पैदल चलने लगे। तब रामचंद्र जी की माता कौशल्या भरत जी के पास जाकर और अपनी पालकी उनके समीप खड़ी करके कोमल वाणी से बोली, तात चढ़ो रथ बल में तारी।
वो है प्रिय परिवार दुखारी, तुमरे चलत चले सब लोगू, सकल शोक त्रस नए मग जोगू। हे बेटा माता, बलैया लेती है, तुम रथ पर चढ़कर जाओ, नहीं तो सारा प्यारा परिवार दुखी हो जाएगा। तुम्हारे पैदल चलने से सभी लोग पैदल चलेंगे, शोक के मारे सब लोग दुबले हो रहे हैं, पैदल रास्ते के पैदल चलने के योग्य नहीं। सिर धर बचन चरण सिर नाई, रथ चढ़ चलत भय दो भाई। तमसा प्रथम दिवस करवासु, दूसरे गोमति तीर निवासु। माता की आज्ञा को सिर चढ़ाकर उनके चरणों में सिर नवाकर दोनों भाई रथ पर चढ़कर चलने लगे। पहले दिन तमसा पास मुकाम करके दूसरा मुकाम गोमती के तीर पर किया। पे आहार फल असन एक और निस भोजन एक लो, करत राम हित नेम व्रत परिहर भूषण भोग। कोई दूध ही पीते तो कोई फलहार करते, तो कुछ लोग रात को एक ही बार भोजन करते। भूषण और भोग विलास को छोड़कर सब लोग रामचंद्र जी के लिए नियम और व्रत करते। सही तीर बस चले बिहाने, श्रृंग पेरपुर सब नियराने। समाचार सब सुने निसादा, हृदय विचार करें सभी सादा। रात भर सही नदी के तीर पर निवास करके सवेरे वहां से चल लिए और सब श्रृंगबेरपुर के समीप जा पहुंचे। निषाद ने सब समाचार सुने व बड़ा दुखी होकर हृदय में विचार करने लगे। ऊपर बैठो। कारण कवन भरत बन जाई, है कछु कपट भाव मन माई। जो पैती न होती कुटिलाई, तो कतलीन संग कटिकाई। क्या कारण है जो भरत मन को जा रहे हैं? मन में कुछ कपट भाव अवश्य है। यदि मन में कुटिलता न होती तो साथ में सेना क्यों लेके चलते? जान सानुज राम मारी, करो अंक टक राजु सुखारी। भरतन राजनीत ओरयानी, तब कलंको अब जीवन हानि। समझते छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम को मारकर सुख से निष्कपट राज्य करूंगा। भरत ने हृदय में राजनीति को स्थान नहीं दिया, राजनीति का विचार नहीं किया। तब पहले तो कलंक ही लगा था, अब तो जीवन से ही हाथ धोना पड़ेगा। सकल सुरासुर जुरै जुझारा, रामय समर न जीत निहारा। का आचर जो भरत यस करही, नय बिस बोले अमीय फल परही। संपूर्ण देवता और दैत्य वीर जुट जाए और भी श्री राम को रण में जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जो ऐसा कर रहे हैं, इसमें आश्चर्य की क्या बात है। विष की बेलें अमृत फल कभी नहीं फलती। अस विचार गुण ज्ञात सन, और कहो सजग सब होय। हथवा सौ बोरा तरने, कीजे घाटा रोय। ऐसा विचार कर को निषाद ने अपनी जात वालों से कहा कि सब लोग सावधान हो जाओ, छेड़ियो मत, चलन दो, सावधान हो जाओ, नावों को हाथ में कब्जे में कर लो और फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक। वो संजोय ले रोको घाटा, टाटो सकल मरे की ठाटा। सन्मुख लोह भरत सन लेऊ, चियतन सुर सर उतरन देऊ। सुसज्जित होकर घाटों को रोक लो, सब लोग मरने के साथ समाज सजा लो, अर्थात भरत से युद्ध में लड़कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं भरत से सामने मैदान में लोहा लूंगा, मुठभेड़ करूंगा और जीते जी उन्हें गंगा पार नहीं उतरने दूंगा। समर मरण पुन सुर सर तीरा, राम काज धन भंगो शरीरा।
भरत भाई नप में जगनीचू, बड़े भाग से पाए मीचू। युद्ध में मरण, फिर गंगा जी का तट, श्री राम का कम और क्षण भंगर शरीर जो चाहे, जब नाश हो जाए भरत श्री राम के भाई और राजा, उनके हाथ से मरना और मैं नी सेवक, बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। स्वामी काज कर और नारी, जस धबलिय भुवन दस चारी। तजौ प्राण रघुनाथ निहोरे, दो हाथ मुद मोदक भोरे। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूंगा, 14 लोगों को अपने यश में उज्जवल कर दूंगा, श्री रघुनाथ जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे तो दोनों ही हाथों में आनंद के लड्डू हैं, अर्थात जीत गया तो राम सेवक का यश प्राप्त करूंगा, और मारा गया तो श्री राम की नित्य सेवा प्राप्त करूंगा। साधु समाजन जाकर लेखा, राम भगत मौजा सुन रेखा। जाय जियत जग सोमय भारू, जननी जीवन पितप कुटारू। साधुओं के समाज में जिनकी गिनती नहीं और श्री राम जी के भक्तों में जिनका स्थान नहीं, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यर्थ ही जीता है। वह माता के यौवन रूपी वृक्ष के काटने के लिए कुलाड़ा मात्र। विगत विषाद निषाद पति और सबय बढ़ाए उछाव। सुमिर राम मांगे तुरंत तरकस धनुष सनाव। इस प्रकार श्री राम के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद विषाद से रहित हो गया और सबका उत्साह बढ़ाकर श्री राम का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकस धनुष और कवच मांगे भायो सजय संजोऊ। सुनिर जाए कंदराय न को। भले नाथ सब कहे शहर सा, एक एक बड़ा भयंकर सा। उसने कहा हे भाइयों जल्दी करो, सब सामान सजाओ, मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता नहीं लाए। सब हर्ष के साथ बोल उठे हे नाथ बहुत अच्छा, और आपस में एक दूसरों का जोश बढ़ाने लगे। चले निषाद जुहार जुहारी, सूर सकल रन रूचरारी। सो मेरे राम पद पंकज पनई, पाती बांध चढ़ा धनई। निषाद राज को जोहार करके सब निषाद चले। सभी बड़े सूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री राम के चरण कमलों की जूतियों का स्मरण करके उन्होंने भातियां छोटे छोटे तरकस बांधकर धनुइया छोटे छोटे धनुषों पर वृक्ष चार चढ़ाई। अंगरी पैरे कुण सिर धरई, फरसा बांस सेल सम करई। एक कुशल यते ओढ़न खाड़े, उदय गगन मनो चित चाड़े। कपच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं। हर से भाले पर्चों को सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के पार रोकने से अत्यंत ही कुशल है। वैसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद उछल रहे हैं। निज निज साधु समाज बनाई, गोहा राव तय जोहारे जाई। देखे सुबट सब लायक जाने, ले ले नाम सकल सनमाने। अपना अपना साथ समाज लड़ाई का सामान और दल बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राज को जोहार किया। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम लेकर सबका सम्मान किया। भाइयों लाभों धोक जन और आज काज बड़ मोए। सोने सरोस बोले सुबट वीर अधीर न होए। उसने कहा हे भाइयों धोखा न लाना, अर्थात मरने से भी नहीं घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे हे वीर अधीर मत।
राम प्रताप नाथ बल तोरे, करे कटक बिन भट बिन घोरे, जीवन पाउन पाछे धरही, रुंड मुंड में दिन करही। हे नाथ रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पीछे पांव न रखेंगे और सभी को रुंडमयी कर देंगे। सिरों और घोड़ों धड़ों से छा देंगे। दीन निषाद नाथ वाले टोलू, कहे बजाओ जुझारू ढोलू, एतन केत छीक भर पाए, कहे सगुन खेत सुआए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा, जुझारू लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाई और छीक हुई। सगुन विचार ने बालों ने कहा, खे सुंदर है जीत लो। बूढ़े को कह सगुन विचारी, भरत मिले न होए रारी, रामय भरत मना बन जाई, सगुन के अस बिग्रह नाई। एक बूढ़े ने सगुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री राम को मनाने जा रहे हैं। सगुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं। सोने को कहे नीक के पूरा, सहसा कर पछताए विमूढ़ा, भरत स्वभाव शील बिन बूझे, बड़े तहान जान बिन जूझे। यह सुनकर निषाद राज को ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है, जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हेतु की बहुत बड़ी हानि है। तो घाट भट समिटे, सब और ले मरम मिल जाए, बूझ मित्र अर मध्य गति, और तस तब करे आए। तो वह वीरो, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। में जाकर भरत से मिलकर उनका भेद लेता, उनका भाव मित्र का है या शत्रु का, उदासीनता का ये जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूंगा। लखव सनेहो सुभाए सुहाए, और पैर प्रीत नहीं दुराए दुराए, अस कई भेंट संजोबन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। उनके सुंदर स्वभाव में उनके स्नेह को पहचान लूंगा, बैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपा। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरन बनाए। मीन पीठ पाठीन पुराने, भर भर बार करा रहे आने, मिलन साजु सज मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन सुख पाए। कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर कर लाए। भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक सगुन मिले। देख दूर तय कह निज नामू, की नय मुनि सह दंड प्रणामू, जान नाम प्रिय दीन असीसा, भरत कहे बुझाए मुनीसा। निषाद ने उनको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया। भरत को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सका सुन सदन त्यागा, चले उतर मगत अनुरागा, गाँव जात गोह नाव सुनाई, कीन जुहार माथ मैलाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राज उन्हें अपना गांव जात और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार करत दंडवत देखते, और भरत लीने उरलाय, मनौ लखन सन भेंट भई, प्रेम उन हृदय समाये।
दंडवत करते देखकर भरत ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई। भेंटत भरत तायत प्रीति, लोग से आए प्रेम की रीति। धन्य धन्य दोने मंगल मूला, सुर सराहते बरसे फूला। भरत जी गो को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं, प्रेम की रीत का सब लोग सिखा रहे हैं, ईर्ष्या पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल के फूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उनकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। लोग वेद सब भाते नीचा, जा सो चाहे चुए लोग कहे सींचा। ते भरे अंक राम लगो भ्राता, मिलत पुलक पर पूरत गाता। वे कहते हैं कि जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद से अंकवार भरकर हृदय से चिपटा कर श्री राम के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम पर शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिलकर राम राम कहे जे जमोहाई, तिनय न पाप पुण्य समोहाई। यह तो राम लाय और लीना, कुल समेत जग पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जमाई लेते हैं, अर्थात आलस से भी जिनके मुंह से राम का नाम उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते। फिर इस गो को तो स्वयं रामचंद्र जी ने हृदय से लगा दिया और कुशल समेत इसे जग पात बन जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। गर्भ नाश जल सुर सर परई, ते को कहो शीस नए धरई। उलटो नामो जपत जग जाना, वाल्मीक भय ब्रह्म समाना। कर्मनाश नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि ब्रह्म के समान हो गए। सुपच सबरे कस जमन जड़ और पावर कौन किरात। राम केत पावन परमो होत भुवन विख्यात। मूर्ख और पासर चांडाल सवर खस यमन कोल और किरात भी राम राम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते। नए अचरज जुग जुग चले आई, के नदी की रघुवीर बढ़ाई। राम नाम महिमा सुर केई, सुने सुने अबद लोग सुख लेई। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है। योग युगान्तर से यही रीत चली आ रही है। रघुनाथ जी ने जिसको बढ़ाई नहीं दी, इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं। उन्हें सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुन पा रहे हैं। राम सखय मिले भरत सब प्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल चेमा। देख भरत कर सील सनेहु, भाव साधते समय विदेहु। राम सका निषाद से प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछा। भरत जी का सील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गए। प्रेम मुग्ध होकर देखी सुन सकुच सने मोद मन बाड़ा, भरते चितवत एक टक ठाड़ा। धर धीरज पद पंद बहोरी, बिने सब प्रेम करत कर जोरी। उनके मन में संकोच प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा। कुशल मूल पद पंकज पेखी, मेते काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोट कुल मंगल मोरे। हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों लोकों में अपना कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों और पीढ़ियों सहित मेरा मंगल कल्याण हो गया।
समझ मोर कर तूते कुलो प्रभु महिमा जी जोय। जो न भजे रघुवीर पद जग विद वंचित सोय। मंगल भवन य मंगल हारी द्रवौ सुदशरथ जर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी हरहु नाथ मम संकट भारी। बज गए